नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राज। आप देख रहे हो टेक्निक राज और आज की वीडियो आपके लिए बिल्कुल खास है दोस्तों। आज ऐसा टर्टल लाया हूँ, आपको बहुत अच्छा लगा है दोस्तों। तो आज की वीडियो में मैं लाया हूँ कि अपने टाइप की रिंगटोन कैसे बदला। आपने टाइटल तो पढ़ा ही लिया होगा दोस्तों। तो आज की वीडियो चलो शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले बता दो, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो दोस्तों मेरे सब्सक्राइब कर ले। आप कोई भी ब्राउज़र पर चले जाइए दोस्तों। मैं सिंपली चला जाता हूँ फायरफॉक्स पर, और इधर आपको क्या सर्च करना है, जैसे कि मैं अभी गूगल सर्च कर लेता हूँ। सिंपली आप गूगल पे चले जाइए दोस्तों। आसानी से आप कोई भी ब्राउज़र में जा सकते हो दोस्तों। और रिंगटोन अपने नाम की कैसे रखें वो भी आसान तरीका है। तो इधर आपको सर्च करना है दोस्तों। तो आपको इधर सर्च करना है FDMR और आपका नाम लिख देना है। जैसे कि मेरा नाम राज है तो मैं राज लिख देता हूँ दोस्तों। आपका जो नाम है वो रख सकते हो दोस्तों। तो अब मैं सर्च करता हूँ तो ये हो रहा है। तो आप इधर से बहुत सारी रिंगटोन आ जाएगी, आप देख सकते हो दोस्तों। इधर लिखा है जैसे कि मिस्टर राज प्लीज पिक अप योर फोन नेम रिंगटोन FDMR। मिस्टर राज आपका फ़ोन आया है, आप प्लीज़ फ़ोन उठा लो, ऐसा बोलेगा दोस्तों। आप टाइटल पर पढ़ सकते हो। आप इधर देख सकते हो बहुत। आप अगर आपकी कोई गर्लफ्रेंड है तो आप ये भी रख सकते हो, आई लव यू राज योर गर्लफ्रेंड कॉलिंग यू, राज समवन इज कॉलिंग योर FDMR, हेलो मिस्टर राज योर फोन इज रिंगिंग प्लीज पिकअप। तो इनमें से मैं सबसे पहले डाउनलोड कर लेता हूँ दोस्तों। इधर क्लिक कर आप भी डाउनलोड कर सकते हो अपने नाम की। और आपको कुछ नहीं करना, सिंपली चला जाना है नीचे इधर, और इधर आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है आराम से। तो ये हो रहा है दोस्तों, आप देख सकते हो आसानी से। सर्च Mr. Raj, please pick up the आप देख सकते हो phone. दोस्तों। Your friend calling you. Mr. Raj, please pick up the phone. Your friend calling you. Mr. Raj, please pick up the phone. Your friend calling you. Mr. Raj, please pick up the phone. Your friend calling you. तो जैसे कि आपने दोस्तों अभी सुना, ऐसे दबा कर इसे आप डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों आसानी से। ये बहुत अच्छी रिंगटोन है, आपका नाम ऐसे कर से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों इधर क्लिक कर। तो ये आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, और हमारे ऐसे हर रोज टर्टल देखते रहिए, वीडियो देखते रहिए। आपको सब कुछ टेक्नोलॉजी के बारे में सब कुछ जानकारी मिलती रहेगी। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक करना बिल्कुल ना भूले, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। थैंक यू दोस्तों। फिर एक बार मुलाकात होगी ऐसे ही छोटे के टर्टल के साथ, तभी के लिए हमारे साथ